इंग्लिश में लेटर टी का साउंड हमेशा सेम नहीं होता। वर्ड के हिसाब से इसका प्रोनाउंसिएशन चेंज हो जाता है। रूल 1। ट। नॉर्मली टी का मेन साउंड ट होता है। एग्जाम्पल्स: टी, कैट, टीट, डर्टी। यहां सभी वर्ड्स में टी ट का साउंड देता है। रूल 2। श। अगर किसी वर्ड में टी के बाद आइए, आई, आयो आता है, टू टी का साउंड श हो जाता है। एग्जाम्पल्स: इनिशियल्स, पेशेंट, पोर्शन, पार्शियल, रेशियो, प्रमोशन। इस रूल में टी श बोला जाता है। रूल 3। च। एगर एस के बाद टायन आए या टी के बाद यूर आए, टू टी का साउंड ज सी एच होता है। एग्जाम्पल्स: क्वेश्चन, नेचर, कल्चर, पिक्चर। यहां टी च का साउंड देता है। रूल 4। द और थ। जब टी के बाद एच आता है तो एथ बनता है। इसके दो साउंड्स होते हैं। फर्स्ट, द सॉफ्ट साउंड। एग्जाम्पल्स: दिस, दैट, देयर, देन, these. Second, th, hard sound. Examples: thick, thin, thread, three, theme. Special case. कभी कभी एथ, ट की साउंड भी देता है। Examples: Thames, Thomas,